है। तो हेलो गाइज, मैं बताऊंगा ये डोल्बी एटमॉस कैसे काम करता है, कैसा साउंड है। ये मारुति का विक्टोरी जेड एक्स आई प्लस वेरिएंट है जिसके अंदर डोल्बी एटमॉस है। उसको मैं रन करके दिखाता हूँ आपको किस तरीके से रन करता है। ये देखिए, मैं गाड़ी स्टार्ट कर लेता हूँ अभी। ये इग्निशन में लाइट आ चुकी है, तो यहाँ पे मैं इसको अभी करता हूँ स्टार्ट। देखिए, यहाँ पे जाता हूँ। यहाँ पे जाता हूँ सबसे पहले इसके में ये सिस्टम पे क्या करते हैं हम, इसको होम पे क्लिक करते हैं। होम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे चार जो आपको डॉट दिखाई दे रहे होंगे, देखिए इन चार डॉट्स के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद डोल्बी एटमॉस आ जाता है। इसमें क्या होता है, 3 गाने ये मारुति ने खुद नहीं दिए हैं अपने। ये अमेज लीफ और नेचुरल फरी करके ये गाने हैं 3। ये मारुति ने खुद नहीं दिए हैं, लेकिन हम इसको बजाएंगे और कैसे साउंड है डोल्बी एटमॉस का वो मैं दिखाने वाला हूँ आपको। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर आप इसको अपनी पसंद का गाना इसमें चलाना चाहते हैं तो आपको गाना ऐप से तो इसका गाना ऐप से आप इसकी मेंबरशिप ले सकते हैं। उसके बाद आप इसको चला सकते हैं। बट जो मारुति ने इसमें दिया हुआ है, ये तीनों गाने, इसको मैं आपको दिखाने वाला हूँ। ये देखिए, ये गाना अब हमारा शुरू हो गया। अब मैं यहाँ से क्या है इसका ना, ये वॉल्यूम अप करता हूँ। अब देखिए साउंड। एकदम जैसे थिएटर के अंदर बैठ जाते हैं, थिएटर के अंदर वॉल्यूम आता है, उसी तरीके से यहाँ पे ये वॉल्यूम आपको आवाज़ आ रही, वॉल्यूम की आवाज़ आ रही होगी। तो ये डोल्बी एटमॉस है। इसकी यही सबसे अच्छी बात है कि जिस साइड की जो आवाज़ होती है उसी साइड से वो आवाज़ आती है इसके अंदर। मैं नेक्स्ट आपको दिखा देता हूँ। ये आ गया डोल्बी एटमॉस लिखा हुआ है। नेक्स्ट और है, स्कोर मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका वॉल्यूम चेक करिए आप। This is Dolby Atmos, the world's first object-based cinematic audio. With powerful ये moving audio वेंटिलेटर that सीट आती transcends है। from channels to moving around you with pinpoint accuracy. Whether the soundscape fits the mood of the scene. Pull your vehicle to the side of the road. Come on, you guys, let's go! Or captures the full extent You want to know my secret? of nature's fury. यार पैर मार के तेरे पन्नी उधर को कर दे, दिखे ना यार। हाँ, पैर मार। रहने दो सर आप। ओए, चलो भाई, ओए झाड़ू लो, पकड़ो। ये टॉप मॉडल है, विक्टोरी जेड एक्स आई प्लस। बैक साइड से कुछ इस तरीके से रियर वाइपर वॉशर कैमरा है इसके अंदर।
इसमें मैंने डोल्बी एटमॉस आपको ऑन करके दिखाया था। कुछ इस तरीके से इसका बाहरी फेस है। कुछ उस तरह रहेगा, मुझे विले में बताऊंगा। ये डुअल टोन में है, मिस्ट्री ग्रीन एंड ब्लैक, रो ब्लैक है एंड बॉडी इसकी ग्रीन है, देख सकते हैं आप। और डोल्बी एटमॉस जो मैंने आपको इसमें रन करके दिखाया था वो इस तरीके से था। और ये इसका म्यूजिक सिस्टम है जो कि आपने डोल्बी एटमॉस में देखा था, काफ़ी अच्छा साउंड था, क्वालिटी बेटर देन अदर कार, सो इट्स अ वेरी ग्रेट साउंड डोल्बी एटमॉस। थैंक यू एवरीवन। ये डोल्बी एटमॉस का साउंड है जो आप देख रहे हैं। बूट स्पेस है 439 लीटर का।